नमस्कार दोस्त। चलिए आज हम ये लोकल वूफर इसका एक प्रॉब्लम देखते हैं जो बहुत ही अजीब तरीक़ा से है। हम इन्हें इसे लाइट पर डाल करके चेक किया तो इसका लाइट तो प्रॉपर तरीक़ा से आ रहा है। तो हमने इसका मेमोरी से गाना सुनने का प्रयास किया तो भी वो गाना कुछ सुनाई नहीं दिया, और ब्लूटूथ कनेक्ट करने से भी कनेक्ट तो हो रहे थे लेकिन कोई प्रकार के गाना इसमें सुनाई नहीं दे रहे थे। तो हमने इसके बैक कवर को खोल कर के भी देखा कि कोई वायर टूटा तो नहीं है ऑडियो सेक्शन का, तो वो तो टूटा हुआ नहीं मिला हमें। फिर इसके फ्रंट साइड के पैनल को भी खोल के वही चेक किया कि वायर तो टूटा हुआ नहीं है इनपुट आउटपुट का, तो वह भी टूटा हुआ नहीं मिला हमें। लेकिन इसका आवाज़ नहीं चाह रहा था। तो हमने क्या किया कि इसका जो ऑडियो इनपुट के लिए लेफ़्ट राइट आरएल वाला दिया रहता है, उसे डायरेक्ट ऑडियो ऑक्स आउटपुट जो दिया रहता है जैक, उससे कनेक्ट कर दिए एक पॉइंट को, और एक पॉइंट इसका जो ग्राउंड रहता है उसे हम मेमोरी लगने वाला जो सॉकेट जैक रहता है उसके ग्राउंड से इसका ग्राउंड टच कर दिया, और एक पॉइंट ऑडियो सेक्शन में डाल दिया और एक पॉइंट उसी इनपुट तार का, उसे हम ऑक्स आउटपुट के लिए जैक दिया रहता है उसके ऑडियो पॉइंट पर डाल दिया। कुछ इस प्रकार से देख सकते हैं आप, और इसका प्रॉब्लम जो है दूर हो गया। इसमें हमें यह समझने को मिला कि कभी कभी ब्लूटूथ के ऑडियो सेक्शन में कुछ इस प्रकार की खराबी आ जाते हैं कि इसका जो साउंड है वह आउट नहीं हो पाता। ये मान के चलिए कि इसका जो ऑडियो आउटपुट लाइन है वह ख़राब हो गए थे। यह ठीक हो चुका है। अब चलिए हम आपको इसका आवाज़ ही सुनाते हैं। यह अचानक से चलते चलते यह ब्लूटूथ किट इस प्रकार के प्रॉब्लम करने लगता है। तो अगर आपको इस प्रकार की समस्या देखने को मिले तो आप इसी तरह से उसका समाधान कर सकते हैं। चलिए इसका आवाज़ सुनाते हैं हम आपको। इसमें इसका इनपुट जो आवाज़ था वह ग्राउंड हो जा रहा था, इसीलिए पहले नहीं सुना। इसके ऑडियो लाइन में ही खराबी था, अब इसका खराबी दूर हो चुका है। कुछ इस प्रकार से खराबी इस ब्लूटूथ वाले किट में हो जाते हैं। आपने इसका समाधान देखा, आपको समझ में आ ही गया होगा। आपने इस वीडियो को अंत तक देखा, इसके लिए आपको धन्यवाद।